corrections we are doing in that. So we will see in the next. That is our statistical study of geospatial data, how we collect the ground truth verification points, add the landlord, what types of the climate data we are collect, land from sea, land cover, how much land cover covering by the forest, urbanizations, road network, all these contents we are merging each in one bundle. So that is our study. Now we come to the point on the focus. Remote sensing and GIS software, how many types of the softwares are available? All details already explaining by the Rohit, but I am against I explain all these. QGIS, most important part of this online class. QGIS is a QT geographical information system. It is open source. We will see the description. Now second ENVI, ArcGIS, ERADAS imaging, ER mapper, ILVIS, GRASS, all softwares having own property. They are exploring each one separate characteristic, separate properties. So we focus on today's only QGIS. Now come to the point on here, the types of imaging image files. Number of types of image file, normally our lives we are using the JPG, PNG, GIF file. But remote sensing satellite data are X and Y position to collect the row and column to data. So that they are highly configuration imaging data. Extension is a TIFF, a tagged image file format. We will see the next, then another extension of the imaging file. Now let's see the satellite data source. Where to log in, how to log in, how create the user, how to download data, we will see now here. First of all, we just copy this links. I'll be send this PPT to you. Just paste on here. So, you can see here the one window to open the Earth Explorer homepage. So we can find the our study area, and we crop the particular sensor satellite data to how collect that. So we just focusing on this one. Take one example here. Suppose we want to download this place of data. So how to download? Select here polygon. You can see the screen properly. Now we yes. check here the polygon. Polygon we have having the number of options here, the polygon, circle, another one here. But we check the polygon here. So select on the polygon. Select our study area.
Okay, here is working. Actually, some problem on that Firefox browser. Come back again. We just copy and paste this URL here. rtexplorer.usjs.gov. So open this explore particular page here on internet. How to download the Earth Explorer US government to create this portfolio for the users to freely available all data here. All over world tiles data here available. So we decided which place data we want to require for the study. I focus on the here particular in USA because they are getting here the some major land properties for the study for the agricultural farm on irrigation. So as your department and your requirement to analysis of the vegetations and soil study, so that's why we focus on that area. And so just how to download the remote sensing and GIS data by using Earth Explorer URL portfolio platform. First of all, you go on the search criteria, then select the polygon options. Here, then we just directly select on that. Your mouse pointer are activated for the select the study area. You can select here. Then you go below of the line. Here, just see the data set. Select on that. Directly, second tab are open here. These tabs are opening here. Data set. We are select here the Landsat collection level one data, Landsat OLE data we are selecting here for our study. So directly we select that data. And next click on the result button. System are auto generate to select that show the study area tiles. Yes, zoom out some level and select the tile. Here we can select here the particular tiles as a date wise which date data we required. So it is opening here. Jaitan, what is the time? Yes. What is the time? Sorry? You mentioned that you select a tile. Yeah, we can select the tile. What is that tile means? Tile name, they are providing, actually this data, it is a Landsat 8 data. So here tile name is a you can see here the display of the LC Landsat LC08L1 data. Actually level 1 data is here Landsat. Madam, you understand? Yeah, it's like it's a portion of the okay, so we just we need of that data. Suppose we want to change date of data. Suppose we need here they are providing here the 12 Jan data here, date, name of tiles. Is the name of that tiles, date of the that tiles, path and rows data, and we are having the option of the downloading here. So you can click here to download, start the data. Just we start.
Now, most important concept is here. All function are disabled because we are not login or we are not create the users. Already our PPT, we are show the discussion here. Here. So we need these data. So first we need create the users. You see this? Okay, so now we log in suppose you are a new user, you have no account in UHJS, so you can go on directly create new account. Fill the all information in that. They are very simple. We are create here new user. Not robot. Continue. Here in what sector do you work? All our information they are asked. So I working in as a academic section. So I select this. Are you working on behalf of US federal agency? Yes or no? We are not working with him. Which of the following characterized you as a user of remote sensing data and UHJS? So as your requirement, you can choose your checkbox. Technical user, end user, depend on your area. It is not a mandatory, it is just a formality to do. You do not select the this checkbox, also no problem, but we can as a mandate formality we can do. Also the give the option here, the other please specifications other you can explore here, not required. Does your work use the remote sensed data from the UHJS? So yes, we can work. In additional, the primary application, in what other area you have you used the remote sensing data UHJS in the past year? So you have already used this data, so you can choose here. Like we are using here the climate science and changing, and another one is a hazard is also we are used, land is land cover, geology. So it is not mandatory, but we can select. Over the next year, approximately how much of the remote sensing data you acquired from the UHJS you will distributing to others and use as a proper using yourself? So just ask our information here, you can use or not use the same data. Very important. Okay, next. Some place primary data with agriculture for costing. So we go on the step of third contact information. We put here the information here. My name is Jaipal Singh. We are fill up the all information here. Just select the country. Aurangabad postal code.
you can enter here your telephone mobile number or telephone number, not required to landline here. You can also paste here the telephone number. Process is working in here. Okay, the data and has been more error. Please correct the data. And some information we are putting here, not required comma. My voice is coming. Okay, so yes. Simultaneously, you can also work on yeah, we are doing that. Okay, now information is here. Almost our login ID are created here. So they are asking here the personal username is Jaipal Singh IT. It is my username. Password is already I am putting in starting. So all detail, name, email ID, which email ID are I am using here. My address detail and all these details. Okay, submit registration. Go to next. And also the phone number. And then in comma or underscore in one of it. Okay, now we go on the login page. Okay. Just one minute. Okay. बहुत ही अलग ही डाल है हेलो हाँ हुआ क्या हाँ सर हमने लॉग इन तो कराया ओके यस हाँ लॉग इन होने के बाद वो पेज आएगा ये वी कैन चेंज द ब्राउजर आपको एक पीपीटी आएगा उसके ऊपर एक लिंक होगा या सीधा यहाँ से भी ले लिया तो चलेगा आपने ओके सो यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा देखो राइट लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन है देखो ये दिख रहा है आपको लॉगिन
सीधा आपको ये URL टाइप करना है यहाँ पे। URL टाइप करने के बाद आप जितना भी प्रोसेस आएगा ना वो बाद में करेंगे, फर्स्ट लॉग इन करेंगे हम। ठीक है, दिखा ये। ओके, वी हैव लॉग्ड इन। ओके, ये जो हमने करा था ना सर्कल। लॉग इन हो गया, यू कैन लॉग इन। पैसा लगे ऑफिस। ओके, डन इट। यू डन इट, हो गया आपका लॉगिन। लॉगिन हो गया, राइट। हाँ, अभी स्टडी एरिया फाइनल करके आपने टाइल्स आ गए क्या आपके? कौन से गए ना? वो डेटा सेट में करेंगे। वन सेकेंड ना। ओके, नो प्रॉब्लम। मुझे एक मिनट डालो। हाँ जयपाल सर। हाँ सर। हाँ अभिजीत सर। स्टडी एरिया सेम घेऊ का कोणताही घेऊ? कोणताही घ्या तुम्ही, आज काही जरुरी नाही मी जिथे गेलो तेच घ्यायचं। कारण ते आता सापडायला अवघड, तुम्हाला पाठ आहे तिकडचं ना? नाही नाही, तुम्ही कोणताही घ्या, नो प्रॉब्लेम। ओके, म्हणजे मी परत एकदा दाखवू का तुम्हाला? नाही नाही, मला माहिती आहे ते, काय प्रॉब्लेम नाही। आता ते पॉलिगॉन करून सिलेक्ट करून तेवढे पॉईंट घ्यायचे आणि त्याला रिझल्ट मध्ये जायचं। हा करेक्ट, डेटा सेटच्या रिझल्ट मध्ये आपको डेटा सेट के रिझल्ट में जाना है। सर वहां पे एक्चुअली 5 ऑप्शन है, राइट? डाउनलोड। हाँ ओके, ये डाउनलोडिंग ऑप्शन में आपके पास यहाँ तक आ गए क्या? यस आ गए सर। हाँ, सो हियर वी हैव हैविंग द 5 ऑप्शंस, बट इसके अंदर क्या है कि आपको सभी लेने की जरूरत नहीं है, बट आप ले सकते हैं। जैसे पहला ऑप्शन है द लैंडसेट लुक नेचुरल कलर इमेज। इसमें क्या होगा, चलो स्टार्टिंग से देखते हैं कि एक डाउनलोड करते हैं। इसमें क्या होगा, जेपीजी इमेज आएगी हमको, जो जो स्टडी एरिया है हमारा सिलेक्टेड उसका जेपीजी इमेज आएगा। जैसे अभी डाउनलोड हो गया होगा आपके पास, सो जस्ट ओपन दैट, वी आर ओपनिंग हियर। यस ओके, दिस इज अ जेपीजी इमेज, इट इज वन आल्सो हायर रिजोल्यूशन इमेज, बट इट इज नॉट अ मल्टीस्पेक्ट्रल इमेज, इट इज ओनली जस्ट जेपीजी। दिस इमेज आर यूजिंग ऑन द Google Earth Explorer, we are using on the Google Map. हम जो भी Google Map देखते हैं ना तो उसके ऊपर JPG image होती है और वो higher resolution होती है। तो कम से कम ज्यादा से ज्यादा कम से कम टाइल में ज्यादा से ज्यादा एरिया कवर जो होता है तो लैंडसेट इमेज से होता है। तो मैक्सिमम जो भी Google Earth अपना Google Map है उसके अंदर JPG image ही यूज होती है। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं कि इसकी क्लैरिटी थर्मल इमेज, वो भी हम देख लेते हैं। डाउनलोड इट। अभी थर्मल इमेज में हमें उसकी थर्मल जो इमेजिंग होगी उसका एक जेपीजी इमेज मिल जाएगा। नेक्स्ट वन इज क्वालिटी इमेज, अभी उसका क्वालिटी कैसा क्या है। दिस वन इज आल्सो जेपीजी फॉर्मेट। अभी क्वालिटी कहाँ पे कैसा है, टेम्परेचर उसका जो भी होगा वो हम आगे देखेंगे।
लैंडसैट लुक इमेज विद द जियोग्राफिकल रेफरेंसेज. अब ये जो फोर्थ वन का जो ऑप्शन है यहाँ पे, ये हमारे टाइल का जियो रेफरेंसिंग, यानी हम इसको एड्रेस कर रहे हैं. इससे मेटा डेटा हमको इसी के अंदर से मिलेगा, इसमें से भी मिलेगा, नो इशू, बट वो रेफरेंसिंग इसके लिए यूज होता है. तो ये भी हम डाउनलोड कर लेंगे. इट इज नॉट मैंडेटरी टू रिक्वायर्ड फॉर द आवर स्टडी, बट वी कैन ऑल्सो यूज इट. फॉर एग्रीकल्चर पर्पस व्हिच डेटा शुड बी ऑन एज अ जियो रेफरेंसिंग, सपोज वी गो ऑन द ग्राउंड ट्रूथ वेरिफिकेशन, दैट टाइम्स यू कैन यूज मैम. ये सभी जो फाइल है ये इमेज व्यूअर में नहीं दिखेगा, विंडोज फोटो व्यूअर के अंदर नहीं दिखेगा. सो वी नीड टू गो ऑन द QGIS. क्योंकि ये TIF है, इसके वजह से उसमें नहीं दिखेगा. दैट इज नॉट व्यूअर ऑफ TIF फाइल फॉर्मेट. ओके, सो हम आप सीधा प्रैक्टिकल पे जाते हैं. यहाँ तक डेटा डाउनलोडिंग हो गया आपका. लास्ट वन इज अ मेन डेटा. हियर हैविंग द 11 बैंड इन दिस, ऑल सेंसर बैंड अवेलेबल इन दिस. इट इज अ साइज ऑफ 983 MB. आप इसको डाउनलोड. हेलो सर. हाँ, वो जियोग्राफिक रेफरेंस डाउनलोड करें क्या हम? हाँ, करके रख दो ना. आपको दोनों चीजें मैं दिखाऊंगा प्रैक्टिकल में. वो कल का प्रैक्टिकल जो रहेगा ना, उसमें आपने सेम लोकेशन लिया है क्या मेरा? नो, इट्स डिफरेंट. अभी जी सर, मैं आपको अलग से उसका क्लिप सेंड कर दूंगा, तो वो डाउनलोड कर लेना. और आपने भी नहीं किया होगा तो मैं फिर भी आपको ये भेज दूंगा. ओके, ठीक है. एक्चुअली सर, कल दिलो तो यस्टरडे जो दिया था वो चलेगा ना या नहीं चलेगा? नहीं, वो भी चलेगा, बट वो अपना औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट का है. तो हमें क्या करना है, इसके अंदर मेन फोकस क्या है अपना, मैं इसको थोड़ा बंद करता हूँ. ये यहाँ तक तो हो गया, डेटा डाउनलोडिंग हो गया अपना, ठीक है. अब फोकस क्या है यहाँ पर ना. हाँ, वो नहीं, वो मैं आपको क्लिप कर दूंगा. अपना स्टडी एरिया कंसिडर करेंगे कि यहाँ से इतना ही है, ठीक है. हमारा स्टडी एरिया इतना ही रखने वाले हैं अपन ये इमेज के अंदर, तो मैं कल बताऊंगा. बट आपको क्लिप कैसे करना है, उसके लिए मैं थोड़ा बड़ा स्टडी करूंगा इतना. तो है. हाँ, मैं इसे क्लिप करके दिखा दूंगा आपको कि कैसे क्लिप करना है इसको. तो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है कि इसके अंदर इन्होंने इरिगेशन के लिए ऐसी प्लॉटिंग क्रिएट की है, दिख रहा है? हाँ, तो इसमें आपका NDVI और ग्राउंड उसकी क्लोरोफिल कंटेंट कैसा है, क्या है, उसके लिए हम आप दो तीन टाइल अलग अलग लेंगे. यानी उसमें एक शेड्यूल समझ के आएगा कि भाई क्रॉप की कंडीशन कैसी है. ओके, सो वी गो बैक. आवाज नहीं आया मैम आप क्या? हेलो, पहले के स्टेप में है ना, यू शोड 5 डाउनलोड्स के लिए. क्या बोलना है आपको? आपके हिसाब से इनमें से जो भी डेटा है कोई भी ले सकते हैं, ऐसा बोल रहे हैं ना? हाँ, वो 5 डाउनलोड्स थे ना, लाइक कलर, थर्मल, क्वालिटी इमेज, ज्योग्राफिक रेफरेंस और जियोटिफ. जैसे नेचुरल कलर इमेजेस, थर्मल इमेजिंग, क्वालिटी इमेजिंग, इमेजिंग विद जियो रेफरेंसिंग, ऑल दिस डाउनलोडिंग फाइल आर गिव द इंफॉर्मेशन अबाउट दैट स्टडी एरिया, टाइल इंफॉर्मेशन. So we are focusing on the main point is our last one is level 1 data, this one. You can actually see, ma'am, geotiff data lena padta hai humko, kyunki wo pura usme jo hai na geo reference data hai wo.
नहीं उसके अंदर जो रेफरेंस डेटा भी है और बैंड है 11 बैंड उसी के अंदर मिलेंगे हमको ऑल बैंड्स विल बी देयर एंड दैट वी नीड टू सेपरेट इट आउट ईच बैंड आफ्टरवर्ड्स ओके हो गया आपका ही तो हम आगे जाएंगे सर ओके मिनिमाइज दिस विंडो नाउ स्टार्ट योर क्यूजीएस इसके अंदर जो डाउनलोडिंग का ऑप्शन है ना ये ओपन होने तक मैं बोल देता हूँ आपको इसके अंदर आपको सर्च क्राइटेरिया में ये अपना डेटा सेट में है ना बहुत सारे सैटेलाइट का डिटेल मिलेगा आवाज आ रही है यू लिसन इसमें आपको बहुत सारे सैटेलाइट का डिटेल मिलेगा तो इसमें से एज आवर स्टडी रिक्वायरमेंट एज आवर रिक्वायरमेंट हमारे हिसाब से सेंसर सेलेक्ट कर सकते हैं इसका सैटेलाइट डेटा सेलेक्ट कर सकते जरूरी नहीं कि इस पे हर एक चीज मिल जाएगी हमको तो हम इसके अलावा भी दूसरे जो साइट है वो भी हम आगे आने वाले लेक्चर में देखेंगे डे बाय डे ठीक है मैम आपका आवाज ऐसा नहीं आ रहा है एक सेकंड इन यू सेइंग अदर देन लैंडसेट वो लेफ्ट पैनल का जो भी है उसमें से सेलेक्ट कर सकते हैं राइट हाँ सेलेक्ट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं बट जैसे कि अपना स्टडी एरिया जैसे औरंगाबाद रीजन रहेगा औरंगाबाद रीजन में कोई टाइल रहेगी बट जरूरी नहीं कि हर एक सैटेलाइट हमको वहाँ का डेटा दे तो ये मैक्सिमम जितनी भी यूएसजीएस की सैटेलाइट है ये अमेरिकन सैटेलाइट है तो मैक्सिमम जितना भी डेटा है अमेरिकन लैंड का यूएस अमेरिका अमेरिकन लैंड का है तो हर एक चीज ये जितना दिख रहा है हमको राइट साइड में एरियल इमेजरी HRR CEOS ये सब जो कमर्शियल सैटेलाइट ये सभी का डेटा हमें अमेरिकन इसके लिए मिलेगा मैक्सिमम 101% बट अदर देन हमको अगर कोई और प्लेस चाहिए जैसे मैं आइकॉन सेलेक्ट कर रहा हूँ सेट द रिजल्ट आई थिंक नोडर इज जैसे एक देख ही लेते हैं आइकॉन का हम तो ये कमर्शियल आइकॉन का है ये इन्होंने यहाँ के एरिया के लिए इसे दिया ही नहीं है दिख रहा है यहाँ पर कुछ नहीं आया ब्लैंक आ गए हैं ओके तो इनका डेटा कहाँ मिलेगा वो हम आगे देखेंगे सेम प्लेस का डेटा वो भी मिलेगा बट अनदर साइट है उसकी तो वहां पर मैं आपको दिखाऊंगा ये विच वन विच सैटेलाइट मोस्टली यूज फॉर एग्रीकल्चर पर्पज सर मैक्सिमम एज अ फ्रीली अवेलेबल हियर लैंडसैट एस्टर डेटा इज आल्सो इंपॉर्टेंट एस्टर यू नो एस्टर टेरा सैटेलाइट डेटा नो नो इंडियन गवर्नमेंट सैटेलाइट इज अ लीस 3 लीस 1 लैंडसैट कैन यू स्लो डाउन ऑन से यस लैंडसैट एक है दूसरा कौन सा एग्रीकल्चर का लैंडसैट 8 है उसके बाद एस्टर है इसके अंदर होगा शायद एस्टर उसके बाद टेरा सैटेलाइट का सेंसर है मैम टेरा सैटेलाइट में मोडीज एस्टर और एक सेंसर है शायद वो कंट्री रिमेंबर तो उनका डेटा यूज होता है मैं आप सबको आपको एक हर एक चीज दिखाऊंगा इसका जो पैनल है नहीं राइट साइड का ये हर एक सैटेलाइट का डेटा किस लिए यूज होता है सब बताऊंगा आपको इंटरनल का डेटा भी आल्सो यूज फॉर द एग्रीकल्चरल पर्पस ओके सर लैंड सैट मध्ये जेवढे इन लैंड सैट देयर आर वेरियस सैटेलाइट लाइक लैंड सैट 7 लैंड सैट 8 So whether Landsat 8 is okay or we can use previous version also Landsat 7 like that. उसमें क्या है कि आपको अगर सीरीज डेटा चाहिए सीरीज डेटा अभी जैसे 2011 का डेटा चाहिए 2012 का चाहिए तो वहाँ 13 लैंडसैट 8 का डेटा नहीं मिलेगा आपको वहाँ लैंडसैट 7 का डेटा मिलेगा आपको 2005 के पीछे जा रहे हो 2004 में जा रहे हो तो यू नीड अ लैंडसैट डेटा सो वहाँ पर आपको लैंडसैट 4 का डेटा मिलेगा 5 का नहीं मिलेगा तो ये उसका जो ड्यूरेशन है लॉन्चिंग का वहां से आगे वो सैटेलाइट का डेटा मिलेगा वहां से पीछे उसका मिलेगा बट हर एक सैटेलाइट में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया है उन्होंने
बट लैंडसेट की जो सीरीज है ऑलमोस्ट उन्होंने सेंसर रिजोल्यूशन थोड़ा सा इधर वेरिएशन हुआ है, बाकी सब चीजें मेंटेन करके रखी है. उसमें जैसे लैंडसेट 8 में बैंड 1, अभी का जो बैंड 1 है वो लैंडसेट 7 में नहीं है. ठीक है, ओके. कोस्टल स्टडी एरिया के लिए लैंडसेट 8 का जो फर्स्ट सेंसर है वो लैंडसेट 7 में नहीं है. बैंड जो फर्स्ट बैंड है, उसी के बाद बैंड 9 जो है साइरस, वो भी लैंडसेट 7 में नहीं मिलेगा. तो वी कैन कंपैरिजन बोथ डेटा आल्सो. So it will be better if you want current data, so we can use Landsat 8 because it is having all the bands. You need to current data, also previous data in previous time in onward the 2013. So you can use the Landsat 8, but before data you need to Landsat 7. Okay. Because Landsat 8 was launched in 2013, I think. ओपन क्यूजेस. ओके, सबसे पहले तो ये करना है कि क्या आपके पैनल से हर एक चीज हटा डालनी है. आप पता है हाउ यू नो द ऑल प्लगइन्स आर क्लोज एक्चुअली, बट हम कैसे भी नहीं जाएगी, आपकी प्लगइन वही रहेगी. जस्ट डिस अनचेक या जस्ट क्लिक ऑन द टॉप राइट माउस राइट बटन आल्सो इन व्यूअर, यू गो एंड मेनू बॉक्स. तो ये अनचेक करना है क्या, लेयर पैनल ऑल पैनल्स वी शुड रिमूव एंड उसे रहने दो. एक मिनट, मैं तो आपको थोड़ा सा इंट्रो करा देता हूँ इसका. बेसिकली क्या है ना, क्या जो टॉप का मेनू बार है, ठीक है, ये दिखेगा, ये जो टॉप में ये आपका मेनू है. उसके बाद सेकंड ऑप्शन है टूल बार का, जो भी हम प्लग इन एड कर रहे हैं उसके अंदर, ये जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर, ये टूल बार का, यानी जितनी भी प्लगइन हम लेंगे ना ये यहीं पर आ जाएगी. मैं आपको लेकर दिखाता हूँ हाउ टू ऐड इन. यस, गो टू व्यू, ऐड द टूल बार, वी आर ऐड हियर द रास्टर डेटा टूल बार, क्लिक हियर, रास्टर डेटा आर कमिंग हियर ऑन दिस लोकेशन. यू कैन आल्सो आप इसको मूव करा सकते हो इधर से उधर. ऐसे क्लिक करके इधर उधर मूव करा सकते हो, ये टूल बार है आपका. उसके बाद थर्ड ऑप्शन आएगा आपका पैनल. पैनल जो दिख रहा है आपको राइट साइड में, वहां पर ये यहाँ पर पैनल नहीं आया अभी, तो यहाँ मैंने ब्राउजर क्लिक किया है, तो ये आपका पैनल ऑप्शन है. जैसे मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ इसके ऊपर एंड ऐड द पैनल, पैनल एड हियर, लेयर स्टाइलिंग पैनल, जीपीएस इंफॉर्मेशन, स्टैटिस्टिकल पैनल. ओके, तो ये पैनल आपका नीचे आ गया है इसके अंदर, इसको आप इसमें भी ऐड कर सकते हो. ये स्टैटिस्टिकल ब्राउजर पैनल, ये पैनल में हर एक चीज वो ऐड कर रही है जिससे हमें डेटा उठाना है या जिसके अंदर हमें डेटा, हमको डेटा दिखेगा. ठीक है, नेक्स्ट ऑप्शन रहेगा हमारा मेन व्यू, जो 4 नंबर का ऑप्शन है हमारा. ओके, क्यूजेएस पैनल हो गया. पैनल के बाद हम देखेंगे स्टेटस बार. स्टेटस बार के ऊपर हमें स्केल इंफॉर्मेशन वो सब मिल जाएगी. जैसे ही हम कोई इमेज सैटेलाइट इमेज डेटा लेंगे तो उसके बाद हमको स्केल, उसका रिक्टर स्केल कितना होगा, क्या रखना है उसका रिक्टर स्केल, वो सभी इंफॉर्मेशन हम स्टेटस बार से ले सकते हैं या उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं. तो नाउ डिस्कनेक्ट इट. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसको, इसका पैनल है ना, राइट क्लिक करिए आप. यू कैन राइट क्लिक ऑन पैनल ऑन टॉप ऑफ मेनू बार, क्लिक किया या वहां नहीं भी गए आप, आपको नहीं समझ में आ रहा है कहाँ क्लिक करना है, तो व्यू मेनू में जाना है आपको. अभिजीत आवाज आ रही है ना? हाँ, व्यू मेनू में जाने के बाद पैनल के ऊपर जितनी चीजें आपको चेक बॉक्स में दिख रही है सबको हटा दो, अनचेक करना है सबको. हाँ, सबको अनचेक कर देना है.
टूल बार्स भी हटाने के? हाँ टूल बार भी हटा दो, मैं इसलिए बता रहा हूँ ये आपको कि हर एक चीज की जब जरूरत है तभी उसको वहां लाना है अपने को, अदरवाइज क्या होता है कि हम सेलेक्ट कर लेते हैं वो दिख के आता है बट है का दिख के नहीं आएगा, सो वी कैन गो विद इजीली, आपको भी आगे चल के काम करने में इजी रहेगा। ना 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 मी तुम्हाला एक घंट्याभरात फोन करतो, लेक्चर चालू आहे। हॅलो हो गया मैम? यस यस इन QGIS वी हैव डी सिलेक्टेड ऑल द टूल बार्स ऑप्शंस, टूल बार्स ऑप्शन और पैनल ऑप्शन। ओके या तो आपका विंडो एकदम क्लीन शार्प हो गया होगा। यस यस अब ये P11 प्रेस कर दो। सॉरी ये P11 प्रेस दे, ये P11 एफ एफ ओके okay. उसके ऊपर ऐसी कोई भी चीज नहीं दिखती होगी जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं है हमको। ओके तो नाउ इट इज अ फ्रेश विंडो। ये P11 करने के बाद क्या होगा कि आपका जो पैनल है वो पूरी विंडो में हो जाएगा, ठीक है? फंक्शन F11 फंक्शन की प्रेस करना है। हो गया? उसके बाद गो टू द प्रोजेक्ट मेनू, सेलेक्ट द न्यू, कंट्रोल N से भी कर सकते हैं आप उसको। हो गया? ये अभी आपके प्रोजेक्ट का नया लेआउट लेयर क्रिएट हो चुका है यहाँ पे, सो वी नीड टू इंपोर्ट दैट डेटा। एक्चुअली मैंने जो आपको डेटा भेजा है ना उसको हमें इंपोर्ट करना है। So, सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमें रिक्वायरमेंट क्या है अभी सबसे इम्पोर्टेंट, पैनल की या ब्राउजर की, ब्राउजिंग की, ठीक है? तो हम जाएंगे पैनल के ऊपर, ब्राउजर पैनल को सेलेक्ट करना है। अब पैनल ब्राउजर जो पैनल आपका ओपन हुआ होगा उसको किधर भी आप मूव करा सकते हो, जैसे उसके दिख रहा है मिनिमाइज मैक्सिमम बटन, उसके बाजू से उसको ड्रैग एंड ड्रॉप किधर भी कर सकते हो आप, एज ए और आपकी जो विंडो है उसके हिसाब से उसको मॉडिफिकेशन करा सकते हो आप, ठीक है? ब्राउजर पैनल ओके किया। हाँ अभी सिर्फ एक ब्राउजर पैनल आया होगा, उसमें आपके ड्राइव्स दिखते होंगे, फोल्डर्स दिखते होंगे, उसके बाद जो पैकेज डेटा दिखता होगा, स्पेशल लिटल जो भी इंफॉर्मेशन होगी या डेटाबेस होगा जहाँ डेटा स्टोर होता है वो सभी चीजें वहां दिख रही है, ठीक है? आपने मैंने जो आपको डेटा दिया था क्लिप डेटा वो आपने जहाँ रखा है वो ड्राइव या फोल्डर को आप सेलेक्ट करना है आपको। जैसे मैंने एप के अंदर डेटा रखा है यहाँ पे, ये दिख रहा है एप ड्राइव एक्सपांडेड, वहाँ पे एक मैंने डेटाबेस के अंदर वो ऑल क्लिप डेटा रखा है इसका, उसको मैं एक्सपांड करूंगा उसके बाद।
हो गया। हाँ, अभी इससे क्या करना है कि आपने को कोई भी एक टाइल उठाना है, जैसे यहाँ पर आपको बैंड नंबर नहीं दिख क्या रहा है, थोड़ा एक्सपांड करूंगा मैं इसको इधर उधर। ओके, ये लास्ट में आपको बैंड इंफॉर्मेशन दिखता होगा, ये बैंड वन, बैंड टू, बैंड थ्री। ओके, तो इसमें से बैंड वन को मैं उठाता हूँ और इधर बैंड वन उठाना है। हाँ, कोई भी एक उठा लो आप, ऐसे जरूरी नहीं यही उठाना है। ओके, बैंड वन उठा लेते हैं। ठीक है, हाँ, अभी मुझे इन सभी डेटा को क्या करना है, क्या मर्ज कराना है, क्या करना है, मल्टीस्पेक्ट्रल डेटा में व्यू करना है इसको, जितने भी डेटा है ये सब। अगर मैं ये सबको भी उठा लेता हूँ इसके अंदर, तो आपको दिख नहीं रहा है कि पैनल किधर है, तो हमें क्या करना है, और राइट क्लिक करना है टॉप पे और टूल बार में जाना है, सॉरी अपना पैनल, पैनल में जाना है और उसमें लेयर ऑर्डरिंग या लेयर स्टाइलिंग या लेयर पैनल, तीनों में से कोई भी चीज एक ओपन कराना है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है, देखो डाउन में दिख रहा है, देखो ग्राउंड में अंडरलाइन किया है मैंने इसको, यू कैन सी हियर इन बिलो द लेयर पैनल ब्राउजिंग पैनल। हाँ, तो ये लेयर पैनल को यहाँ से निकाल लेना है और ये इधर भी आप एक साइड में दोनों को अलग कर सकते हो। ओके, एक मिनट, एक मिनट, ठीक है, सेपरेट करा सकते हो उसको, क्या भाई एक जगह नहीं चाहिए, आई डोंट वांट, तो आप इसको ऐसा सेपरेट करा सकते हो दो जगह। ठीक है, तो अभी सभी बैंड लेना है क्या? नहीं नहीं, यहाँ खत्म करना है इसको, ये एक ब्राउजर क्या है, ब्राउजर से डेटा किस तरह लेना है वो अभी दिखाया मैंने आपको, पैनल का होता है, लेयर का होता है, तो ये सब आपको पता होगा। अभी हम क्या करेंगे, प्लगइन में जाएंगे सीधा, कम टू द पॉइंट। सो यू हैव टेकन आउट ऑफ मेनी टू इनटू दिस वन, सॉरी मैम, टू में हैव यू टेकन आउट ऑफ ऑल दोस स्टाइल्स टू फॉर वॉकिंग? हाँ, दो, आई जस्ट टेक द टू टाइल, नॉट रिक्वायर्ड टू, वन वन इज आल्सो रिक्वायर्ड, जस्ट एग्जांपल ऑफ हाउ द ड्रैग एंड ड्रॉप दैट टाइल। ओके, सो ऑल वी आर क्लोज, नॉट रिक्वायर्ड टू क्लोज, जस्ट राइट की सेलेक्ट ऑल टाइल्स, जस्ट माउस क्लिक ऑन, क्लिक द बॉटम एंड गो अप स्लोली and click on select the area, right click, and you got the information here, number of options, zoom layer, zoom in overview, copy layer, rename, all this. So we go on the remove layer. हेलो, हाँ, ओके ओके, मुझे लगा आपका आवाज नहीं आ रहा है। नहीं, मैं देख रहा हूँ आपका प्रैक्टिकल चल रहा है, तो मैंने बोला अच्छा। ओके, रिमूव किया? रिमूव, यस सर, या रिमूव हो गया। अभी हम क्या करेंगे, एक प्लगइन ऐड करेंगे उसमें। वन सेकंड, otherwise it's breaking also, what is what. Jaipal, I have a suggestion. Okay, ek chota sa process, when you create, you give us 5 minutes for us to follow it. Okay, yeah, otherwise it's breaking in between the link. No ma'am, now you take a break, you revise all this, we take a 5 minute breaks. Yeah, okay. Please follow that.
ओके यू डू सम प्रोसीजर मे बी 3-4 स्टेप्स ऑफ द एंटायर थिंग एंड देन वी विल डू दैट ओके ओके तो व्हेन वी आर डूइंग इट पैरेलल आई एम लूजिंग सम ऑफ द थिंग्स slides or either whatever you are telling that we are not taking and we are focused on doing that okay. So instead yeah I feel like if it will be effective when a chota sa step tum karo and give us 2-3 minutes and we will do it and we can tell you are we on pace with you or hum kuch miss ho gaya ha to ek kaam karna main abhi ek event kar leta hu uske baad aapka screen mujhe share kar dena ha ha yeah okay. Yeah That's also fine, yes. Okay, so आप थोड़ा सा पॉइंट भी लिख लीजिए उसके अंदर जैसे मैं अभी कर रहा हूँ ना तो स्टेप जैसे गो टू द प्लग इन पॉइंट या प्लग इन में जाना है जस्ट सेलेक्ट द मैनेज ऑल इंस्टॉलेशन प्लग इन सेलेक्ट दैट अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा देखो यहाँ पे टॉप पे राइट हैंड साइड ऑल इंस्टॉल्ड नॉट इंस्टॉल्ड इंस्टॉल एंड सी सेटिंग्स ये सभी प्लग इन का जो डिटेल है अभी मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है दिस इज ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर सो नंबर ऑफ पीपल्स आर डेवलपिंग ओन मेथडोलॉजी ओन टेक्निक्स एंड दैट टेक्निक्स आर क्रिएटेड बाय प्लगइन एंड टू प्रोवाइड द QGIS टीम QGIS टीम सम फैब्रिकेशन आर डूइंग विद दैट प्लगइन एंड ऐड इन दिस सो नाउ वी जस्ट चेक हियर इंस्टॉल द प्लगइन अभी मैंने इसके अंदर जितने प्लग इन इंस्टॉल किए हैं नेचुरली उसके अंदर आए हैं अभी तक ठीक है वो प्लग इन यहाँ दिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे अभी यहाँ पर एक प्लग इन और इंस्टॉल करेंगे जो आपको करना है अभी ऑल में जाना है या यस सी पी लिखना है आपको ठीक है तो स्ट्रक्चर कंजर्वेशन प्लग इन इसका नाम है और उसके बाद आता है एक सेमी ऑटोमेटिक क्लासिफिकेशन प्लग इन ये दोनों के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको बॉटम में दिखेगा यहाँ पर ये बॉटम दिख रहा है आपको एक मिनट हाँ यहाँ पर इंस्टॉल करना है ये प्लगइन को या चेक करने के बाद इंस्टॉल करना है वन बाय वन तो इंस्टॉल करने के बाद क्या होगा कि आपका प्लगइन टॉप पे आ जाएगा आप दिखाता हूँ मैं आपको किस तरह आ गए देन फिर उसके बाद आप प्रैक्टिकल करिए ओके ओके क्लोज इट यहाँ गो टू द राइट व्यू पैनल एससीपी सेलेक्ट आप वो प्लगइन इंस्टॉल होने के बाद कहाँ आएगा आपके पैनल में आ जाएगा पैनल में आ जाएगा तो ये दिख रहा है आपका पैनल और आपने को टूल बार में भी चाहिए तो टूल बार का है अपना टॉप पे तो हमें और व्यू में जाना है गो टू द व्यू सेलेक्ट द टूल टूल बार एंड देन सेलेक्ट द एससीपी वर्किंग टूल बार Then again editing toolbar. Okay, दोनों आ गए ये टॉप में अब यहाँ से आपको क्या करना है कि ये आपका जो SCP toolbar है इसमें automatic classification का सीधा इसको select करना है या ऐसा आपके सामने एक pop-up window आ जाएगा यहाँ से आपने को हम लोगों को क्या करना है कि select the band अब जितने भी ये band दिख रहे हैं आपको यहाँ पे left side में ये बैंड को हमें यहाँ से सेलेक्ट करना है बिकॉज क्यों क्योंकि यहाँ उसकी बैंडविड्थ या कौन से सैटेलाइट का डेटा है उसका रिजोल्यूशन क्या है वेवलेंथ क्या है वी कैन गॉट इट ओके तो वी आर सेलेक्टिंग हियर जस्ट आई शो सेलेक्ट गोइंग ऑन प्रॉपर ड्राइव डेटाबेस सेलेक्ट यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है कंट्रोल ए करना है सीधा कंट्रोल ए करने के बाद ओपन बोलना है उसको ठीक है ओपन हो सभी आ गए यहाँ पे नीचे यस ठीक है अभी यहाँ पर एक सेंट्रल वेवलेंथ दिख रहा है आपको ये सेंट्रल वेवलेंथ बाय डिफॉल्ट QGIS उसको प्रोवाइड कर देगा A1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 एज ए सीक्वेंस बट हमें पता है कि वी नो द एग्जैक्टली कौन सा डेटा है हमें पता है तो हमें क्या करना है कि इसके बाद इसको इसका क्विक वेवलेंथ सेटिंग करना है जो यहाँ दिख रहा है बॉटम हेलो हेलो व्हाट इज दैट सेंटर वेवलेंथ व्हिच यू मेंशन सेंटर वेवलेंथ इज दैट वेवलेंथ जस्ट लाइक वी सेलेक्ट हियर द क्विक वेवलेंथ जस्ट सी यू अंडरस्टैंड बाय डिफॉल्ट QGIS प्रोवाइडिंग देम बट
but we know that this data is a Landsat 8 data. So we select here Landsat 8 OLE band 1 to all. Okay, so you got here the information band, change the band value. Automatically it changes, right? Yeah. ऑटोमेटिकली वो चेंजेस हो जाएगी क्योंकि हमने क्या किया है कि हमारा डेटा कौन सा है लैंडसैट का, तो लैंडसैट की जो वेवलेंथ है वो खुद उठा लेगा वहां से. ठीक है, अब ये देखो हमने चेंज कर दिया इसका वैल्यू, जैसे 7 ले लिया तो 7 का जो जिस बैंड में जो इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर आ चुका है. वेवलेंथ कहाँ से कहाँ तक उनका फ्रिक्वेंसी है, समझ में आया ना? Yes. ये आप गूगल पे भी करोगे तो आपको ये वहां से डिटेल मिल जाएगा, यानी कैसा आता है. ओके, ये इसको रन मीन कुछ नहीं करना है, सीधा क्लोज कर देना है आपको. ये एक्चुअली हेड बैकग्राउंड में चल जाता है, इसलिए इसे क्लोज भी किया तो कोई इश्यू नहीं, क्योंकि हमारा डेटा जो है ना ये राइट हैंड साइड आ चुका है. ये देखो इधर. ठीक है, तो इसको यहाँ पर आपको ये टॉप अप में और इसको एक्सपांड करना है अपने को, तो इस बटन पे क्लिक करना या अनएक्सपांड हो जाएगा. ओके, हाँ, इसके बाद आपने को क्या, फर्स्ट जो साइरस बैंड है ये कंबाइन बैंड है ये आएगा, तो इसे हटा देना है, आपने को ये सभी दिखेंगे. हेलो, ओके सर, थोड़ा स्लो हो गया. नहीं, मैं आपका स्क्रीन शेयर करूंगा तो आपको, हाँ लिख लो फिर भी, एक मिनट. हेलो, हाँ हाँ. When you go step by step, kindly slow down what your processes. Ma'am, very easy. Just watch how I do, and then I share your screen, and then I monitoring you. Okay. Okay. यहाँ तक तो आप आ गए ना, तो इसमें कोई दिक्कत आएगा थोड़ा? नहीं, हम कर रहे हैं फिर बस. But हमने नहीं करा अभी तक. हाँ, मत कर, कोई इशू नहीं है. ठीक है, यहाँ है. अब हमें क्या चाहिए, मल्टीस्पेक्ट्रल इंफॉर्मेशन चाहिए. तो मैं क्या करूंगा, सीधा यहाँ पर एक आरजीबी ऑप्शन दिख रहा है आपको टॉप पे. यस, हाँ, ये टॉप पे आरजीबी. तो आपको क्या करना है, कुछ ही नहीं करना है, सीधा यहाँ जाना है और 3 बैंड सेलेक्ट करने. ओके, तो ये वर्चुअल बैंड क्रिएट हो गया देखो अंदर ही, इसे उठाकर टॉप में रख देना. या, तो यहाँ क्या है, मल्टीस्पेक्ट्रल डेटा आपको विजुलाइज हो जाएगा. ओके, यानी बैंड कॉम्बिनेशन होगा. अभी यहाँ पर आप वैल्यू भी चेंज कर सकते हो, जैसे 5, उसके बाद 4, 3, इंटर. ओके, एक्चुअली वो सर आप वैल्यू को चेंज कर रहे हैं तो वो बैंड का सीरीज है या क्या है एक्चुअली? ये फॉल्स कलर का सीरीज है, मैं बैंड का सीरीज है, जैसे बैंड नंबर 5, बैंड नंबर 4 और बैंड नंबर 3 का जो कॉम्बिनेशन रहेगा ना, जैसे एक मिनट, ये मल्टीस्पेक्ट्रल में ऐसा दिखेगा हमारा वेजिटेशन करके. हाँ हाँ, सही है सही है. ये जैसे अभी कॉम्बिनेशन है, बैंड नंबर फर्स्ट क्या ना 5, ये बैंड नंबर 5, बैंड नंबर 4, बैंड नंबर फॉल्स कलर ये है. राइट राइट, ठीक है, ये तीनों का कॉम्बिनेशन है, एक टाइम पे तीन ही करेगा. जैसे साइरस मुझे एक ही बैंड चाहिए, जैसे मैं सबको हटा देता हूँ, बैंड नंबर 9 रखेंगे हम बस. 1, 2, 3 वर्चुअल भी हट जाएगा. 4, 5, 11, 10 तो ये साइरस बैंड है ओनली. इसमें क्या है, नॉइज, क्लाउडिंग, डस्ट, उसका सभी इंफॉर्मेशन देगा ये बैंड नंबर 9. ओके, ओके, एंड बैंड नंबर 8 इज अ पैनक्रोमेटिक बैंड. इट इज अ रिजोल्यूशन आई थिंक 15 मीटर. ओके, सो आप अपना स्क्रीन शेयर करो मेरे साथ और उसके बाद थोड़ा सा गैप लेंगे तो आपका प्रैक्टिकल करा लेता हूँ. Thank you.
हाँ तो आप अपना स्क्रीन शेयर कर दो मेरे से। एक मिनट, इसको राइट क्लिक करके रिमूव का ऑप्शन है राइट? हाँ, राइट क्लिक करके रिमूव का, बट यहाँ पे दिख नहीं रहा है। एक काम करो, प्रोजेक्ट में जाओ। ओके, क्लोज क्लोज ऑप्शन दिख रहा है आपको? न्यू करो क्या यहाँ पे सीधा? कौन सा वर्जन यूज कर रहे हैं? 2.18 2.1.8 ये लास्ट वाला लास्ट वाला। हाँ ठीक है, ओके, न्यू कर दे इसको। हाँ डिस्कार्ड, ओके, प्लगइन, प्लगइन्स में गया, एस क्या था वो? मैनेज प्लगइन, एससीपी, यस, सीपी, ओ नहीं, ओ आटा दो, राइट, ओके, बॉटम में आएगा इंस्टॉल द प्लगइन। Yeah. दोनों भी करना है क्या एससीपी में? हाँ हाँ दोनों भी करना है हमने। ओके, उसके बाद सेमी ऑटोमेटिक क्लासिफिकेशन वो भी कर लो। वन सेकेंड, हाँ सेकेंड वन। मेरा स्क्रीन शेयर नहीं हो रहा है। हो गए, आ गया आपके टूल बार के ऊपर उसका पूरा डिटेल आ गया। क्लोज कर दो इसे। आ गया ऊपर, हाँ आपका डेटाबेस मेनू के नीचे एक उसका बटन दिख रहा है, वहां पर क्लिक करो। इधर जाओ ना, हाँ, और यहाँ पे टूल बार फर्स्ट फर्स्ट या, और यहाँ से आई थिंक आप बहुत पुराना वर्जन इस कर रहे इंपोर्ट, एक मिनट, उसके अंदर आपको जाना है बैंड सेट के अंदर। बैंड सेट के अंदर राइट, यहाँ से उठाना है राइट? हाँ बैंड सेट ओपन फाइल, या आपने जहाँ स्टोर किया है सेलेक्ट ऑल कर दो उसको। नहीं नहीं वैसे नहीं, वैसे नहीं, वैसे नहीं, वैसे नहीं। एक एक मिनट, यहाँ पे तो उसका ये डालना पड़ेगा। ओके, सेलेक्ट ऑल, ओपन कर दिया, वेट टू मिनट, आ गया शायद से। हाँ वो हाइड हो, वो हाइड हो गया है बैकग्राउंड में, जो आपका QGIS का मेनू दिख रहा है, बॉट स्टेटस बार पे दिख रहा है ना, उसके बाजू में दिख रहा होगा, तो उसे ऊपर लो या फिर यहाँ क्लिक करो डेटाबेस के नीचे के वो SCP के मेनू पे, डेटाबेस के नीचे दिख रहा है ना, उसको क्लिक करो। यस यस, इसको बाजू में लाना। Okay. हमें उसका वेवलेंथ सेलेक्ट करना था, नॉट रिक्वायर्ड हियर, नहीं भी हुआ तो कोई इश्यू नहीं है। ठीक है, सीधा आप क्या करो, अभी ये RGB ऑप्शन दिख रहा है आपको, वही वेब रास्टर मेनू के नीचे, मेरा सिस्टम भी ऐसे स्लो चल रहा है क्या आपकी तरफ? नहीं दिख रहा, दिख रहा है। RGB पे क्लिक करूँ क्या? नहीं जरूरत नहीं, वहाँ चेक बॉक्स पे क्लिक करो साइड में, क्या कम्बो बॉक्स पे, शायद वो बैंड सेलेक्ट नहीं हुआ है हमारी। यस
ये लेयर वाला पैनल सही है क्या, मतलब बराबर है? लेयर पैनल सुधीर, लेयर पैनल मध्ये जा, लेयर पैनल ऑन कर, वन सेकंड। तुम ये इसको हटाओ, ऐसे एससीबी डक जो दिख रहा है ना इसको साइड में ले लो। सर माझं याच्यात ते ना एसपी चं पॅनल नाही आलं म्हणजे, हे कुठं तुम्ही ऍड केलं होतं ते लँड शॅटचा डेटा, ते कुठून आहे ते तुम्ही कुठं ठेवलंय ते? मी तर ते ऑनच केलं ना सगळं, व्ह्यू मध्ये जाऊन सगळं ओके म्हणलंय एससीपी टूल बार। एससीपी टूल सेम आहे, माझं पण व्हर्जन सेमच आहे। सेमच आहे का? तर मग व्ह्यू मध्ये जायचं, व्ह्यू मध्ये टूल बार, टूल बार मध्ये ते ऑप्शन असतील एससीपी टूल, एससीपी वर्किंग टूल बार, एससीपी एडिट टूल बार। हा सगळे चेक चेक करून टाक। सगळे केले मी चेक, मला वाटतं ते बहुतेक आत घुसले कस, ते बॅकग्राऊंड ला केलंय मग ते खाली मिनिमाइज होऊन झालंय ते। तुम्हाला नाही हुआ क्या अभी? तुम्ही एक काम करो, बैंड अपीयर नहीं हो रहे वो आरजीबी के अंदर। एक काम करो, सभी बैंड सेलेक्ट करो नीचे से ऊपर तक। ओके वन सेकंड, कर दिया। राइट क्लिक डिलीट, राइट क्लिक डिलीट मींस रिमूव या ओके ओके। रिटर्न अपने को बैंड सेट करना है, ऐसे इनपुट इमेज दिख रहा है अपना एससीपी इनपुट के अंदर, वहां से इनपुट करो सब। इसको थोड़ा बड़ा करो ना। ओके वन सेकेंड, अभी दिख रहा है आपको? हाँ दिख रहा है। अभी ये बैंड सेट में जाओ ना सर। हाँ बैंड सेट ओके। हाँ ये इसको रिमूव कर दो यहाँ से, नीचे जो आए है ना उसको हटा दो यहाँ से, नीचे एक बटन होगा कट का, ये साइड में दिख रहा है राइट साइड में। ये नीचे नीचे आप डाउन आ रहा हो उसके नीचे होगा शायद फुल उसके ऊपर ये वाला। हाँ क्लिक, इंपोर्ट डिलीट, डिलीट प्रो हो गया, डिलीट कर दो उसको, कोई इशू नहीं, हमें नहीं चाहिए वाला। सेलेक्ट ऑल डिलीट मार दो उसको। ठीक है, ये तो ऐड कसं करायचं सर ते सेमी ऑटोमॅटिक क्लासिफिकेशन प्लगइन मध्ये? हां परत आता यांचं ते यांचं हे बघ, हे करतील बघ। हां अभी ऐड करो उसका डेटा। हां ओपन फाइल, ओपन इच वाइज अपना वो एड्रेस बार डाला तो डालो। ओके एंटर सेलेक्ट कंट्रोल ई, ओके ओपन। हाँ अभी गड़बड़ मत करो, यहाँ से नीचे दिख रहा है क्या क्विक वेवलेंथ सेटिंग? वेवलेंथ सेटिंग वो नीचे, यस। हाँ लैंडसैट 8 का डेटा है तो वो 8 सेलेक्ट करो उसमें, ये वाला राइट ओएलआई। हाँ ओके वेवलेंथ ले लिया उसने अभी। हाँ अभी ये इसको कट कर दो सीधा ऊपर से, क्लोज कर दो इसको। ओके ओके इसको भी कट कर दो, दो दो ओपन हो गया, कट कर दो उसको, रखो मत उसको। ओके कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ठीक है। हाँ हाँ यस मैम। ओके सो ऑन योर ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ आवर स्क्रीन वी हैव ऑल दोस वैंस व्हिच यू हैव सेंट राइट? यस। एंड नाउ अपॉन दोस यू आर सिलेक्टिंग द लैंडसैट 8.1 एंड मॉडिफाइंग द नंतर क्लोज करायचं का सर ते झाल्यानंतर? हा ते क्लोज करून द्यायचं, मग राईट साइड ला एक बँड नंबर 1 दिसतोय का त्याचं ते हे काढून टाका त्याला। BQL जो बैंड दिख रहा है ना उसको डिसेबल कर दो, यानी उसका चेक बॉक्स हटा दो। बैंड्स BQA जो है ना फर्स्ट नंबर जो दिख रहा है, यस तो ब्लैक हो गया अभी नहीं, वही ब्लैक है वो हटाया गया अपने फर्स्ट नंबर का। यस BQA हटा दिया, नहीं इधर नहीं दिख रहा है मुझे। सुधीर लेयर पैनल थोड़ा एक्सटेंड कर, तिथं तुला नंबर दिसल बँड चे। मग हो हो माहिती आहे।
बी क्यू ए काढून टाका ते चेकबॉक्स मधून, त्याला डिलीट पण केलं तरी चालेल, पण राहू दे सध्या. बी एट ला ना, हा बी क्यू ए ला, बी क्यू ए फर्स्ट नंबर टॉपला जे येते. हाँ अभी क्या करो, ये आरजीबी में जाओ. ओके हाँ कर दो, नहीं आ रहा है वहां तो तुम क्या करो, मैनुअली करने. हाँ मैनुअली कर दो. 1 2 3 2 3 4 सॉरी 4-4-3-2 4-3-2 3 करना है वहां, 2 डैश नहीं. इंटर इंटर मार दो सीधा. ओके हाँ आ गया आपका अभी यहाँ पे. अब इसमें अब बैंड, हर एक बैंड को मॉडिफिकेशन कर सकते हैं उसके अंदर, तो थोड़ा एक प्रैक्टिकल करो, एक 5 मिनट का गैप लेंगे हम. उसको हम 2 3 4 5 6 ऐसा करके देखेंगे, कुछ भी करके देख सकते हैं आप. और आप बोल रहे थे ना ये बैंड 9 निकाल देना है या क्या कुछ ऐसा? नहीं नहीं वो तो जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए बोला. और एक चीज ऐड करो आप, राइट क्लिक करो, व्यू में जाओ, व्यू में व्यू नीचे टूल बार रास्टर टूल बार दिख रहा है कि उसमें, हाँ नीचे रास्टर टूल बार. ओके सेलेक्ट आगे का टूल बार में दिख रहा है, ठीक है. एक नंबर के ऑप्शन पे जाओ, कुछ ब्राइटनेस चेंज हुआ आपके डेटा का? एक पे जाओ, दो पे जाओ. यस हाँ ये आपका फिक्स इसका डिटेल है, यानी इस पे क्लिक करेंगे तो इतना ही दिखेगा, बट यू वांट टू मोर तो पी क्या करना होगा आपको, ये जो नीचे प्रोजेक्ट के नीचे एक रास्टर का टूल बार है उसके नीचे एक दिख रहा है क्या आपको, एक ब्रश के जैसा? Yes, this is. हाँ क्लिक करो उस पे. हाँ अभी ये सेंटर का जो है ना, यहाँ सेंटर में आएगा, देखो लेयर रेंडरिंग. हाँ उस सेंटर की वेवलेंथ आप चेंज कर सकते हो एज यूर रिक्वायरमेंट. अभी चेंज हो रहा है क्या, देखो बोला ब्राइटनेस, ये नहीं आपको करना है मैन्युअली. वन सेकेंड. हाँ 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 उसका ब्राइटनेस चेंज हो रहा है ना, अभी ठीक होता है ना. हाँ थोड़ा सा, हाँ यू कैन डू द प्रैक्टिकल, एक 5 मिनट का गैप लेंगे, मैं थोड़ा पानी वानी पी के आता हूँ. ठीक है. यस ठीक. व्हाट्स द नेम बेसिकली, इज इट अभिजीत बोलना. नहीं मैम हो गया आपका प्रैक्टिकल? वी डिडंट मूव फ्रॉम हियर. ओके आपका जो स्क्रीन शेयर है ना उसे हटा दो. मैम एक रिक्वेस्ट है मैम और अभिजीत सर आप सभी को, आपका जो वर्जन है ना QGIS का वो अपग्रेड कर लो. कौन सा करना है अभी? मैं लिंक भेज देता हूँ. एक्चुअली कैसा है ना, हमारे कुछ प्रोग्राम हमने इसमें स्टैंडर्डाइज किया इसलिए हमने वही रखा है वर्जन, तो कुछ प्लगइन्स का इशू आता है. आई थिंक मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होने वाला है, होगा क्योंकि सुधीर नहीं होना चाहिए. सुधीर हाँ बोलिए ना.
हा ते वर्जन चा काय प्रॉब्लेम येईल का आपल्याला ते बघावं लागेल नंतर. पण सॅटेलाइट इमेज प्रोसेसिंग साठी हे जे वापरतात तेच योग्य आहे का, म्हणजे ते बेस्ट आहे का? हा मला असं वाटतं अपग्रेड वर्जनच तुम्ही वापराव. ओके ओके ठीक करूया मग, काय प्रॉब्लेम. ठीक आहे मग, मला फक्त लिंक पाठवून द्या तुम्ही, आम्ही डाउनलोड करून घेतो ते. ओके एकच मिनिट सर, ऑनलाईन आहे तुम्ही? हो हो देशमुख सर ऑनलाईन आहे सरचा आवाज सर नाही वाटत सर म्यूट करून गेले वाटत. एक मिनिट बात होता डायरेक्ट. एक काम करा मी तुम्हाला आता स्क्रीन दिसते एक माझी नाही. ओके ओके वेट वेट यू कॅन सी डायरेक्ट. आप एक काम करो गूगल में QGIS डाल दो सीधा. ओके ओपन द QGIS, इसके अंदर डाउनलोड ऑप्शन आएगा तो डाउनलोड सीधा डाउनलोड कर दे इसको. डाउनलोड के बाद ऑप्शन आएगा आपका ऑपरेटिंग सिस्टम कौन से इसका है. बिट 64 बिट है हमारा, 64 बिट है ना. हाँ तो 64 बिट को ऑप्शन सेलेक्ट करो, ऊपर का नहीं करना है ये सेलेक्ट करो. नहीं स्टैंड अलोन वर्जन स्टैंड अलोन कौन सा वाला 64 एक मिनट वर्जन कौन सा बोलो. हेलो हाँ ये करो ये 3.12. हाँ 3.12 ये आपलं कोणतं आहे सुधीरा? तुमचं 2.8 आहे. Yes, 2.18 I think. वाला ये शायद आपका जो शायद उसमें ऑप्शन होगा अपग्रेड का. कोई कहीं मैसेज आया नहीं क्या आपको? नहीं नहीं आया था बट पर्पजली नहीं करा था हमने, लास्ट टाइम करा था बट अच्छे से वर्क कर नहीं पा रहे हम उसमें, इसलिए हमने उसको डाउनग्रेड करा वापस. ओके ठीक है, एज अ ट्रेनिंग पर्पस इसको रखो, अगर कोई प्रॉब्लम आता है ना आपके डेटा में तो आई विल बी सॉल्व दैट. ओके नो प्रॉब्लम, हम इसे ही करेंगे. यस तो अभी करना है क्या उसी में? नहीं उसको डाउनलोड कर दो और अपग्रेड कर देना अपने इसमें. ओके ठीक है ठीक, मैं डाउनलोडिंग को बाद में लगाता हूं उसको फिर. हां अभी इधर व्यू नहीं हो रहा है. सैटेलाइट डेटा सोर्स है ना, इसका थोड़ा ये कर लेंगे जितना अभी टाइम है अपने पास. वन एंड हाफ आवर्स हमारा कहाँ तक आया? अर्थ एक्सप्लोरर पे आए हम. अभी एक ग्लोबिस एक वेबसाइट है वहां पर उसको ट्राई करेंगे. स्क्रीन दिख रहा है ना मेरा? गो टू गूगल टाइप ग्लोबिस ग्लोबिस ओपन. सेलेक्ट द लॉन्च ग्लोबिस इन फुल स्क्रीन मोड. No tour please. हाँ no tour please. Just a guide, that is a guide to guide okay. you. अभी ये सेंटर में जो पॉइंटर दिख रहा है क्या आपको? ये क्या है? आपका सेंसर है यानी पॉइंटर है. पॉइंटर से यानी जहां पर आपका स्टडी एरिया होगा वहां पर आप इसको ले जा सकते हैं. कैसे ले जाओगे? जस्ट जूम आउट और जूम इन और उसके बाद माउस से उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इधर उधर. ठीक है जूम आउट कर दो उसको पूरा का पूरा. जूम आउट हुआ. अभी ग्लोबल लैंड सर्वे का जो डेटा है उन्होंने ऑल ओवर वर्ल्ड का किया है
तो ये जितना दिख रहा है ये स्टडी एरिया, यहाँ की इतने सब उनका डेटा अवेलेबल है, ठीक है। उसके बाद हाइपेरियन का देखेंगे हम। ये हाइपेरियन ये है ना हाइपरस्पेक्ट्रल का में? हाँ, हाइपरस्पेक्ट्रल 200 आई थिंक बैंड है उसमें। नॉट विजिबल, वेळ लागतो बरं का भरपूर हायपेरियनला का? हो नाही, जस्ट काइंड इन्फॉर्मेशन का आपण आता काय काय प्रॉब्लेम काय जनरेट होते आपल्याला, आपण ज्यावेळेस डेटा डाउनलोड करतो ना, आता कोणता स्टडी एरिया घेतला हमने लेने के बाद क्या है क्या हम वी डोंट नो ये सेंसर का डेटा अवेलेबल है या नहीं है वो प्लेस के लिए। सो दैट्स व्हाई यूजिंग ग्लोविस वी कैन सी द डेटा इज अवेलेबल और नॉट अवेलेबल। हाइपेरियन इज रिक्वायर्ड टू मस्ट आई, मतलब वो यूएसजीएस के जाने के पहले हमको यहाँ पे चेक करना पड़ेगा पर्टिकुलर लोकेशन का डेटा है या आप यहाँ से, हाँ डेटा है नहीं है डाउनलोड भी कर सकते हैं आप यहाँ से। ओके एक्चुअली हाउ डू यू नो डेटा और नॉट व्हिच वी रिक्वायर, ईच वन में सिलेक्ट करेंगे, हाउ डू यू नो दैट? बाय यूजिंग ग्लोविस। मैम आपका आवाज है ना क्लियर नहीं आ रहा है। ओके क्या बोला मैम ने? मैम हेलो, हां यू गो टू ग्लोविस, how do you come to know whether you have the required data or not? Yeah, we check here. Actually your pointer are moving continuously, I think Hyperion is required time, so we go on another. Hyperion time is there. ये भी टाइम लेगा, ठीक है हम एक पर्टिकुलर, बट यहाँ से तुम देख सकते हो कि किसका डेटा कहाँ के स्टाइल का अवेलेबल है नहीं है, कि हम उसके ऊपर काम कर सकते हैं। लैंडसाइट भी ना वो चेक कर लो, नहीं लैंडसाइट का तो दिखाया ना उसने, नहीं शायद उसका नहीं दिखाया ना, लैंडसैट से थे, लैंडसैट का आ रहा है जल्दी। ओके वेट वेट, हाँ लैंडसैट का आ जाएगा क्योंकि वो मैक्सिमम यूज होता है ना, इसका भी आना चाहिए हाई स्पीड में, पता नहीं। मैं एक बार ट्राई किया था वो नहीं आया था, हाइपेरियन का ही ना टाइम आना चाहिए, वो आएगा आएगा शायद, उसको टाइम रिकॉर्ड होगा शायद, हम क्या करते हैं उसे थोड़ा छोटे एरिया में लेके चल जाएंगे। We go on the small place. यहाँ पर इसके नीचे उसका डिस्क्रिप्शन दिखा रहा है कि जितना एरिया मैंने सेलेक्ट किया है उसके अंदर कितने टाइल्स अवेलेबल है, यहाँ पर दिख रहा है आपको पर्टिकुलर एरिया की इतनी सीन्स है। अभी आप देख सकते 159 सीन्स मैच योर क्राइटेरिया, तो अब यहाँ पर क्लाउडी एनवायरनमेंट है बट डेट क्या है यहाँ पर 2014 का डेटा है, ये आपको कहा दिखेगा ये ग्राउंड में है यहाँ पर, वेट ये यहाँ पर, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए कि जस्ट मंथ हमें सेलेक्ट करना है, ईयर सेलेक्ट करना है, तो कैसा होगा? तो यहाँ पर अपने को क्या करना है कि सीधा एक मिनट, ईयर ईयर को सेलेक्ट करना है और यहाँ से ईयर वाइज जाना है, और टाइम लाइन व्यू जो दिख रहा है आपको वैसे जैसे हम सीधा जाएंगे 2020 में, ठीक है 2020 में जितना भी आगे का टाइम आगे की सीरीज दिख रही है ये सब 20 का डेटा है, जैसे ये डेटा अभी सेलेक्ट हुआ इसका डेट है जनवरी, हाँ 24 जनवरी 2020 टाइम आल्सो इज मेंशन इन देयर। यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है जैसे हम क्लियर डेटा, रिक्वायरमेंट क्या होती है कि हमें जो डेटा चाहिए
उस मंथ का चाहिए तो फिर उसमें क्लाउड रहा नहीं रहा फिर भी हम उसको लेना ही पड़ेगा हमको, ठीक है। तो यहाँ पर एक डाउनलोड ऑप्शन आ रहा है, देखो ये यहाँ पर डाउनलोड मेटा व्यूड मेटा डेटा, उसके बाद हाइड सीन, डाउनलोड डेटा, शेयर डेटा, प्रीव्यू, ठीक है। तो आई कैन ऑल्सो शेयर ऑल रिजोल्यूशन डेटा विद यू, बट यू कैन ऑल्सो डाउनलोड हियर, जस्ट सेलेक्ट द ऑप्शन। सेम प्रोसेस वहां जो देखा हमने वही प्रोसेस यहाँ भी है। ये डाउनलोड एक्टिवेट नहीं हो रहा है लेकिन यहाँ पे, हाँ इट इज रिक्वायर्ड लॉग इन। ओके, इसमें भी लॉग इन चाहिए क्या? हाँ लॉग इन ही चाहिए। तो ये भी वो यूएसजीएस का लॉग इन चलेगा क्या? होप सो, शायद वही चलेगा, इसको शायद लॉग इन होना चाहिए था मेरा, बट इसमें लॉग इन का ऑप्शन कहाँ पे? इसमें लॉग इन है नहीं ना, कहाँ पे है ना एक मिनट पीछे जाना पड़ेगा नहीं? इसको थोड़ा ऑफ कर देंगे। लॉग इन तो हूं मैं, ऐसा नहीं होना चाहिए तुम्हारे इसको। हाँ, उसको मिनिमाइज करना है उसको, है ना, ये मैप के ऊपर जहाँ पे जा रहे ना आप, लैटिट्यूड लॉन्जिट्यूड दिख रहा है प्लस माइनस की तरफ, वहां पर आपने ये वो ग्लोविस का जो सिंबल दिख रहा है ना उसके नीचे, ये यहाँ से उसको मिनिमाइज कर दो। क्या ओके यूएसजीएस चलता है इसको? अभी लॉग इन हुआ, अभी सिलेक्टेड एरिया, जैसे मैं सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे, नहीं शायद यूएसजीएस नहीं चलता। चलेगा चलेगा वही चलेगा, वही तो पता है टाइप है उनके साथ। वेट वेट वेट, मैंने बंद कर दिया क्या? यहाँ पर वो शायद बाकी डिटेल नहीं पूछेगा, सीधा डाउनलोड कर देगा उसी के तरह, हुआ है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैम यू डू इट, अरे यू कैन डू, यस वी कैन डू बट इट्स रिक्वायर टाइम, हम ट्राई कर दे। आपको स्क्रीन शेयर करना है क्या वापस? नहीं ना, आप इतना करके देखो इसे, तुम्हारा स्क्रीन शेयर करो तुम, इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ वो इसमें डेटा डाउनलोड नहीं करना है आपको बिल्कुल भी। ओके वैसे तो हो रहा है, ओके आप कहाँ पर गए? साइड मैप पे गए आप? रिटर्न हो ब्राउजर में ग्लोविस करो वाला, ये नीचे अपडेट चल रहा है आपका डाउनलोड, है ना? यस यस, वो जो हाँ यस वही कर रहा है। ओके सेकंड वाला, उसमें लॉगिन हो गया है, ऑटोमेटिक लॉगिन हो गया है सर, वो उधर लॉगिन जो किया था ना अपन ने लास्ट टाइम, यस यस हाँ वही लॉगिन, वो ये भी यूज करेगा। No tour please, क्योंकि just kind your information to guide you. Yeah yeah. हाँ, you can select as your choice data, disable to glow land survey data, disable that. Okay, Landsat लेते हैं. Go to below. Landsat. Select date. Yeah.
ओके, तो वहां पे जो एरिया है वहां यहां पे ऑटोमेटिकली है ना? हां ये ऑटो आएगा, बट यू कैन सी हियर द टू टाइल्स ओवरलैप ईच वन. यस यस, because system are and could not understand which area you want to select. That's why you select the proper your study area and zoom maximum. आपने एक ही select किया था ना? हाँ एक ही तरह था. हाँ आपने एक ही किया है, but वो क्या है क्या आप जब आएगा वहाँ पे तो वो फिर दो tile दिखा देगा आपको. ज़्यादा भी zoom मत करो कि आपको difficult हो जाए. हाँ बस नहीं नहीं ओके समझा फिर. ओके ओके ओके, तो जब हम डाउनलोड करते हैं तो अब हमें समझ में आता है कि यहाँ पे डेटा अवेलेबल है करके, राइट? नहीं वो व्यू होता है तभी दिखता है ना. अभी क्या है कि यहाँ पे मिलियंस टाइल्स हो गए इसके, ठीक है? अभी वो 400 आपका जो पॉइंटर दिख रहा है वो पॉइंटर में 419 सीन मैच कर रहा है. वो दे कैन मैच द सिलेक्टेड एरिया हैविंग द 419 सीन्स, राइट? बट आप ऐसे ही रखोगे उसको तो शायद, ये देखो अभी कितने टाइल्स है वहाँ, आपको डिटेल भी दिखा देगा वो लैंडसेट 8 का जो आपका ये घूम रहा है ना प्रोसेसिंग सिम्बॉल, वहाँ थाउजेंड्स मिलियंस टाइल दिखा देगा आपको. ऐसे रुको दो मिनट हो जाएगा. ओह वी हैव टू बी वेरी स्पेसिफिक फॉर द सिलेक्शन एरिया सिलेक्शन, राइट? इज एरिया सिलेक्शंस वी अंडरस्टैंड दैट दिस एरिया हैविंग द मॉनिटराइज एरिया दे आर प्रोवाइडिंग अस. कांट वी डू दैट पॉलीगॉन सिलेक्शन ओवर हियर? पॉलीगॉन आई थिंक नॉट रिक्वायर्ड. आई थिंक दैट इज ऑप्शन इज आल्सो अवेलेबल हियर, बट व्हाई रिक्वायर दैट पॉलीगॉन? No, that particular area we want to select. No, not option is here. Here directly you go with your pointer and system understand this is your polygon. Okay. So it should be one scene or that 490 scenes it's showing. So we have to wait till it show one or two scene or? No. Actually, you can explore the year, which year data you want. Okay, the one year having the suppose 10 tiles, 20 tiles. So it will be considering this place having 2030 to 2020 data. So which year you want to select? You select the 2018. You select the month of June. So you go on that place, you want to select a particular date. Okay, so we can filter it date-wise. Yeah, date-wise also you can filter it. Yeah, here is also available option, the metadata filter. So Jaipal, for seeing our experimental plots, okay. Ideally 490 scenes will be a huge plot, right? No. Actually, no. Ma'am, 490 kya hai, kya 2013 se leke the 2020 tak. वो ग्राउंड का उतने सीन उन्होंने अभी तक लिए. अच्छा वो एक ही जगह का 2013 से 2020 तक उन्होंने अभी तक 490 टाइल्स लिए. आपको उसमें से पर्टिकुलर ईयर सेलेक्ट करना होगा, मंथ सेलेक्ट करना होगा. ये आपको पूरा ईयर का चाहिए तो ईयर का भी मिलेगा, वो आप डाउनलोड कर सकते हैं एज यूर. कोऑर्डिनेट भी डाल सकते हैं क्या? कोऑर्डिनेट भी डाल सकते हैं, बट कोऑर्डिनेट कब डालना होता है क्या? यू डोंट नो योर स्टडी एरिया. आपके सामने विजुअलाइज इमेज है ना, इमेज के साथ आप सीधा जाओगे वहाँ. एक्चुअली ये मैप में क्या है कि आपको सिटी लैंड बॉर्डर सबका इंफॉर्मेशन दे रहे हो, क्योंकि अभी हमारा फील्ड कैसा है ना, कोई रिमोट प्लेस पे. ओके, बट वो कहीं ना कहीं तो लैंडलॉट में आएगा, वो भी दे सकते हैं आपको, इशू नहीं. ओके, हाँ मई को कहीं देखेंगे ना यहाँ पे दावलवाड़ी का. हाँ इसको सीधा मई को जूम करो. आपने क्या कर दिया, रुका दिया है इसको. एक काम करो सीधा इंडिया के मैप पे लेके जाओ. इंडिया के लेके जाओ बोल रहे. ये
ये सब लैंड लैंडसैट 8 का जो जितना भी टाइल्स डेटा प्रोवाइड किया है उन्होंने उसका सब ये सीधा अभी यहाँ पे है ना आपको जालना में दावलवाड़ी शायद ग्राउंड प्लेस थोड़ा वेट करो आराम से रिलैक्स वो भी ऑप्शन आ जाएगा ठीक है जालना अभी यहाँ बॉटम लेवल पे आपको दिख रहा है कि 2013 से देखो 13 से लेके 2020 तक येलो सिंबल दिख रहे हैं डाउन में हाँ तो जो भी टाइल सीन का जो दिख रहा है अभी ऊपर दिखेगा जब प्रोसेसिंग हो रहा है ना लैंडसैट 8 ओएलई टीआईआरएस C1 लेवल 1 डेटा तो उसके नीचे 159 जो दिख रहा है ना तो पूरे 2013 से लेके 2020 तक का जहाँ आपका पॉइंटर है उसका डेटा उनके पास अवेलेबल है अगर क्लाउड आ गया तो वो प्रॉब्लम रहेगा ना वो टाइल में नहीं बट उस मंथ में कोई ट्रेजेडी हो गया उसी मंथ में आपका सपोज क्रॉप मॉनिटरिंग है उसी मंथ में आ रहा है उसी डेट को आ गया तो दैट डेटा इज आल्सो यूजफुल टू यू तो और ये जो डेटा है मतलब ये सैटेलाइट जो है वो सेम जगह पे आना चाहिए ना सेम टाइम पे उसी जगह पे नहीं ये नीचे दिख रहा है कि आपको ईयर में जाओगे ना ईयर में जाने के बाद मंथ आएगा मंथ जाने के बाद मंथ के अंदर डेट आएगा एक मंथ में कितने बार डेटा आपने ले सकते हो सीधा 2020 पे जाओ आप एक बार हाँ ईयर पे जाओ ईयर पे क्योंकि हम 2000 हाँ ईयर हाँ इधर ऑप्शन है देखो टाइमलाइन व्यू इधर ईयर चेंज कर दो उसका या वहां से भी चेक किया तो चलेगा डायरेक्टली सिलेक्ट करो 2020 पे आप ही नहीं मेरा कैसा था मन्ना कि अभी अगर हमने सीरीज डेटा ले रहे हैं हम समझो दावलवाड़ी का ले रहे हैं तो हमने आज का डेट कैसा 16 जून है 16 जून को 4:30 को हमने ये लिया है 4:30 को ये डेटा है तो मुझे 16 जून 2019 को 4:30 को सेम जगह पे होना चाहिए सैटेलाइट राइट कब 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 अभी 16 जून 4:30 को आज 16 जून 2020 को 4:30 को आज हम दावलवाड़ी पे फोकस कर रहे राइट हाँ नहीं आपके हिसाब से नहीं चलेगा ये सैटेलाइट के हिसाब से आपको लेना पड़ेगा हाँ मैं वही बोल रहा हूँ मतलब सैटेलाइट उस टाइम पे होना चाहिए उस जगह पे तो ही हमारा डेटा मैच होगा नहीं डेटा आपको हाँ वो डे वाइज वो मैच होगा क्योंकि एक डे वन डे के अंदर अगर आपका डेटा में वेरिएशन आ जाते हाँ, नहीं तो वो रिटर्न सेम जगह पे कितने दिन में आता है शायद उसका ये देखना पड़ेगा जो सिंक्रोनस में पोजीशन आप यहाँ पर दिखाएगा शायद मंथ में डेट भी दिखाएगा रिपीटेशन की आप 2020 पे सेलेक्ट करो ना एक बार सन सिंक्रोनस चाहिए वो सैटेलाइट राइट हाँ सन सिंक्रोनस ओके अभी वो मंथ दिखे उसके आगे 20 के आगे एक डेट दिखेगा वो पॉइंट दिखेगा उस पर क्लिक करो डे के ऊपर क्या हाँ 20 के आगे एक डेट है वो पॉइंट है ना येलो फर्स्ट कितने तारीख को वहां पर सेम आया वो देखना है हमें फर्स्ट पॉइंट पे फर्स्ट सुधीर 2020 मध्ये ते डॉट दिसतात ना पिवळे हां ते पहिल्या नंबरचं हां या साइडचं नाही या साइडचं तुम्ही ते वक्त दिसलं का आता नहीं नहीं मैं क्या दिखा रहा हूँ आपको कि रिपीटेशन कब आ रहा है उसका डेट भी शायद वहां समझ में आ जाएगा हमको 2020 हाँ ठीक है अभी 18 पे गए ना 6 5 15 मई
16 डेज का शायद लाइफ साइकिल है उसका, उसके बाद 15 को आ रहा है, 15 दिन का साइकिल है उसका, हाँ 15 दिन का साइकिल है उसका। तो यू विल बी कंसीडर कि आज ये डेट को यहाँ का हुआ है, शायद उन्होंने करंट डेटा भी उसमें डाला है, आप देख सकते हो। 2020 में जाओ ना एक बार, ईयर में जाके 2020 में चल जाओ, हाँ तो फिर आपको समझ में आएगा कि आने वाला कौन से दिन सैटेलाइट यहाँ रहेगा। उन्होंने कब का डेटा दिया है, 31 मई का, फर्स्ट मई 15 मई और डायरेक्टली फिर 6 जुलाई 1 जून है कि नहीं, तो 15 दिन का है। हाँ तो यहाँ से आगे कब आएगा, अभी उस दिन आपको वहां पर जाना होगा, अभी वहां का वो कंटेंट लेना होगा ग्राउंड ट्रूथिंग की, दैट इज यूजफुल टू ग्राउंड ट्रूथिंग। ये क्लाउड है क्या, ये वाला क्लिक करना, ये क्लाउड है, क्लाउड है, इट विल बी आल्सो यूजफुल डेटा, क्योंकि विदाउट यूजिंग डेटा वो कभी भी सेट वहां नहीं डालते। क्लाउड है बोले तो रेनी सीजन आर स्टार्टिंग, बट अगर ऐसा क्लाउड है तो उसको हम रिमूव कर सकते क्या, रिमूव नहीं कर सकते आप उसको, बट ग्राउंड ट्रूथिंग से उसके प्रीवियस डेटा उसके फॉरवर्ड डेटा दोनों को मैच करा के उसका एक मिड व्यू निकाल सकते हैं हम। आई थिंक अभी भी देयर आर सम सैटेलाइट्स व्हिच यूजेस सम सेंसर्स, वो लास्ट टाइम बताया था ना, सो क्लाउडी में दैट माइट होल्ड गुड, नॉट ऑल सेंसर्स, या सो वी कैन चेंज द सेंसर. Yeah, and you see can the data also, if you want to remove clouds and see your field. Yeah. No, I think geometric correction we can remove the cloud. Yeah. Hyperion ko dekhna tha lekin wo bahut time le raha. ऐसा इंडियन सैटेलाइट का एक्सेस कैसे मिलता है हमको, भुवन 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 के पोर्टल से, वो कल दिखाऊंगा मैं आपको। ओके, और हमारे पास इंडियन का भी कोई सैटेलाइट है क्या, हाइपरस्पेक्ट्रल कैमरा वाला? हाँ शायद हाई मैप का जो सैटेलाइट सेंसर है ना, हाँ। उसका डेटा अभी नाउ फ्रीली अवेलेबल किया है उन्होंने, तो वी कैन यूज आल्सो इन द आई थिंक टू 3rd ऑफ डे हाउ टू यूज दैट हाइपरस्पेक्ट्रल। बाकी समझ में आ रहा है ना प्रॉपर? यस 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 यस। और ये कितने जूमिंग तक हम ले सकते हैं पर्टिकुलरली प्री डेटा, कितना रिजोल्यूशन तक? इसका रिजोल्यूशन 30 मीटर 60 मीटर का है, तो अगर डेटा सेंसर का रिजोल्यूशन जो है 30 मीटर मीन्स पिक्सल का जो साइज है वो 30x30 मीटर का है। सर ने कल एक पीपीटी में दिखाया था, शायद मैम क्वेश्चन टू हाउ टू कैम द वैल्यू दैट, तो वहां पर जो वैल्यू आती है ना वो पिक्सल वैल्यू है एक्स और वाई पोजीशन की। तो एक्स का जो भी उसमें ट्रीज होगा, उसमें वाटर बॉडीज होगी, उसमें क्लाउड भी होगा, तो भी इसका हर एक वैल्यू इट विल बी चेंज, ठीक है, वैल्यू राइट। हाँ यस यस। सो यू सेड 30 और 60 में है, आप सीधा गूगल कर दीजिए लैंडस्लाइड डेट का रिजोल्यूशन क्या है, तो इट विल बी शो यू। ओके फाइन। और कितने लेवल तक हम फ्री में ले सकते हैं सर डेटा? लैंडसैट डेट का जो डेटा है ना वो 30 मीटर का है रिजोल्यूशन, और पैनक्रोमेटिक लैंडसैट में हाई रिजोल्यूशन 15 मीटर का है। और उसके अंदर भी अगर चाहिए रिजोल्यूशन तो उनके पास होता है क्या अवेलेबल 50 मीटर से? नहीं नहीं नहीं, उसका जो वो जब एयरबोन रहेगा या अपना तुम आपके पास जो ड्रोन है ना, यू कैन यूज दैट। ओके
सैटेलाइट का अगर हमको सेंटीमीटर लेवल पे चाहिए तो इंडियन गवर्नमेंट प्रोवाइड यू कार्टोसैट डेटा. ओके आई विल बी शेयर विद यू आई हैव दैट डेटा कार्टोसैट डेटा आई डिस्कस इन सर एंड देन शेयर विद यू. और अभी तो ये आ गया हमको तो हो गए. हो गए ना अभी. चलो एक बेस मैप कैसे देखना है हमारा डेटा कहाँ पर है एग्जैक्ट उसका जियोग्राफिकल पोजीशन क्या है इसके लिए हम एक बेस मैप ऐड करेंगे QGIS के अंदर. I can share my window. QGIS open करना है आपको. You can open your QGIS. Go to plugin. अभी क्या होता है कि हमने जो data लिया है ठीक है ये data है अपना. अब एग्जैक्ट ब्लाइंडली वी डोंट नो विच व्हाट इज द लॉन्गिट्यूड पोजीशन लैटिट्यूड पोजीशन वी डोंट नो सो वी नीड टू बेस मैप. बेस मैप इट इज यूज्ड टू वी अंडरस्टैंड एग्जैक्ट आवर स्टडी एरिया इज देयर एंड आवर डेटा इज आल्सो रियल पोजीशन. सो हाउ वी ऐड दैट गो टू द प्लगइन प्लगइन मैनेजर सेलेक्ट द ऑल एंड हियर जस्ट ऐड द Quick map service. Already plugins are came. Install that. What is the application of quick map service? Base map for base map. You also. You can also do the practical same time. We are doing again. Manage and control. Kar diya. Okay. Aur kya mujhe bolo. Okay. Close and go to web menu here. Web. Okay. Go to the web, select, open it. One second. You can see here the quick map service. Quick map services.
ओके वन सेकेंड ओके नो प्रॉब्लम. कहाँ पे जाना है बोले आप? वेब ये मेरे विंडो में दिखता होगा आपको सुधीर. ये तो आपने प्रोजेक्ट चलाया नहीं, वेब है. ओके उसमें कहाँ पे जाना है? उसको ओपन करना है, क्लिक करो उसके ऊपर. हाँ कर दिया. यू डू द रिलैक्स, आराम से करो, कोई इशू नहीं. नहीं हो गया. क्या सिलेक्ट करना है उसमें? लैंडसेट करना है क्या? यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा, देखो गूगल मैप, गूगल सैटेलाइट डेटा दिख रहा है क्या? एक सेकंड, कहाँ पे है ये? वही सेकंड ऑप्शन है, देखो वेब मैप में ओपन लेयर प्लगइन, उसके अंदर सैटेलाइट, गूगल सैटेलाइट, ओपन लेयर प्लगइन, यस गूगल मैप. हाँ उसके अंदर क्विक मैप सर्विस में, क्विक मैप वेब में, वेब के अंदर ओपन सर्विस में नहीं, प्लगइन में नहीं, नहीं प्लगइन में नहीं है, सीधा मेनू पे आ जाओ. मेरा विंडो नहीं दिख रहा है आपको? शेयर है मुझे दिख रहा है ना. एक सेकंड ना आपका, एक मिनट है, कैन यू ओपन लेयर प्लगइन. अच्छा ये नहीं है हमारे में, है ना होगा चलो वन सेकंड ना देखते हैं. वेब में जाके ओपन लेयर प्लगइन है, गूगल सेटअप. मेटा सर्च नहीं थे सुधीर आपले मध्ये? मेटा सर्च नहीं क्या अभिजीत? नहीं नहीं, वेब में जाके ओपन लेयर प्लगइन है पहले ही. वो नहीं है ना इसमें. वन सेकंड थोड़ा सा चिल. वो नहीं है क्या? चलो ठीक है, क्विक मैप में एक काम कराओ. बोलिए. मैप सर्विस, क्विक मैप सर्विस में सेटिंग में मोर ऑप्शन दिख रहा है क्या आपको? सेटिंग्स में मोर सर्विसेज, राइट, गेट कंट्रीब्यूटेड पैक, राइट, ओके करेक्ट, उसके ऊपर क्लिक करो ना. हाँ क्लिक करो, ओके सेव. अभी सब आ जाएगा, विजुलाइज हो जाएगा सब. हुआ? होगा श्योर होगा, थोड़ा वेट लगेगा. हाँ ओके आ गया, बहुत सारे इसमें. हाँ इसमें से कोई भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, एज योर चॉइस. आप आने आज से कल के लिए आपको यही प्रैक्टिकल है, बेस मैप कौन से क्या है. सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसरी वाला सेलेक्ट करेंगे. इसरी के अंदर सैटेलाइट, इसरी सैटेलाइट का एक ऑप्शन है. देखो मेरा विंडो देखो आप एक बार, एक सेकंड है ना. हाँ अभी इसी को देखो, एक मिनट क्लिक कर रहा हूँ मैं. कुछ हुआ है जिन? बेस मैप आ गया है नीचे. हाँ नीचे बेस मैप आ गया है. यानी हमें इधर उधर जाकर देखने की जरूरत नहीं है, हमारे पास डेटा बहुत है. अभी कल मैं आपको कल की जो प्रैक्टिकल होगा उसके अंदर बताऊंगा कि इसका मैं कोऑर्डिनेशन चेंज करता हूँ तो ये कहाँ जाता है, फिर मुझे और इसको यहाँ लाना है, क्योंकि यू डोंट नो व्हाट इज द कोऑर्डिनेशन ऑफ दैट डेटा. एग्जैक्टली
तो हम क्या करेंगे कल कोऑर्डिनेशन चेंज कर देंगे सर। तो कोऑर्डिनेट चेंज करने के बाद वो दूसरी जगह पे ज्यादा रहेगा ना? नहीं वो ब्लाइंड हो जाएगा, डेटा डोंट नो, उसका एड्रेस भूल जाएगा, तो भी जा सिस्टम उसे भेजेगा वहां चल जाएगा। ओके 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 ठीक है। तो यू कैन डू द प्रैक्टिकल ऑन वेब मेनू, ऐड द वन बाय वन ऑल मैप्स, चेक इट हाउ इट इज यूज्ड। And tomorrow we are working on these files, right? I'm sending at night, today night by sir mail to one more practical data. Mm-hmm. Okay. Yeah, yeah. I'm online now, so you face any problem, you can just call me. गूगल सैटेलाइट, इसमें कौन सा सैटेलाइट अच्छा है, मतलब ऐसा कोई स्पेसिफिक रोल है क्या हर सैटेलाइट का? कुछ नहीं, किसी में आप देखो ना, आप एक एक चेक करोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्ट क्या हो रहा है इसमें। बट इसमें पता कहाँ चलता है कि अभी ये कौन से सैटेलाइट में हम? आपको सैटेलाइट नहीं है ये, बस बेस मैप है। बेस मैप इसमें क्या है, ग्राउंड की इंफॉर्मेशन के लिए आप यूज कर सकते हैं। जैसे मैं वेब में जा रहा हूँ, वेब के अंदर मैं और दूसरे इसका डेटा यूज कर रहा हूँ, जैसे इसरी का डेटा हम लेंगे, स्टैंडर्ड डेटा ले लेंगे या जानना में, तो इसलिए बेस मैप यूज कर रहा हूँ। हाँ मतलब हमारा टाइल मिल गया तो हम उसको चेक कर सकते हैं ना, बराबर है ना? बेस मैप पे वो कहाँ पे आ रहा है, राइट? हाँ ओके, तो वेरीफाई भी हो जाएगा। वेरीफाई भी हो जाएगा। अरे थाम ना, एक मिनट। Go and fit there, right? Hello? In the map also. Yeah. Sorry, ma'am. Hello. Hello. Hi, ma'am. See, you said this is to verify the like the base map will give you the exact location. Yeah, yeah. We verify. Yeah. But if you give latitude, longitude, then it will fit correctly. Yeah, it is so, correctly, but it is for just understanding purpose. Okay. वो पहुंच जाएंगे, उनको एक बार बोला ना। वो अनिकेत को कॉल करना पड़ेगा डिलीवर देने के बाद, उनका कॉल आएगा कि कल के लिए कौन ड्राइवर है। अनिकेत को नहीं पता रहेगा तो गिरीश को कॉल करा तो उन्होंने उठाएंगे, तो ड्राइवर है ना, क्योंकि सुबह ड्राइवर जल्दी आएगा ना, बोले ऑफिस टाइमिंग चेंज रहेगा, ड्राइवर से पहले बात कर।
ऑफिस के अंदर रख के जाएंगे, ड्राइवर में भी सुबह आया तो even all these there is a maybe they are startups unlike us so there is a healthy competition also ki karte hai ki kitna chala gaya chhara tak ki kya hai acha acha are humne jo pucha wo ye hai na wavelength yani landsat 8 bands are wo chala gaya unka We asked, no, band 1, band 2, कौन सा range, so it was showing that one. Database का file कैसे बनाते? नहीं, जो data आपका folder में है ना, उसको right click करके zip करके रख दो, एक नई copy बन जाएगी उसकी. और फिर ये आपका जो data आप बोल रहे हैं ना, उसमें difficulty आएगी. बट जरूरी नहीं है हम उस पर काम ही नहीं कर रहे हैं, कोई इश्यू नहीं आएगा. ठीक है. ये कौन है सुधीर तुझा है कहीं उनके ये शायद चलो भी कल मिलते हैं चलेगा ये थोड़ा आप कल कल का जो डेटा है ना वो भेज दो हाँ चलेगा ओके हाँ मैम कुछ बोल रहे थे क्या हाँ मैम नो नो थैंक यू जयपान फॉर योर टाइम टुडे एंड इट वाज रियली गुड actually we a couple of weeks back we started attending some sessions for this satellite data because once we you say we should also understand so so the all those were theory so this was really the useful part which we have some practical application okay thank you madam it is appreciate to me okay thank you yeah. sir okay thank you